हाय गाइस, तो आज मेरी प्रेगनेंसी को हो गए हैं 33 वीक्स। और जैसे आप लोगों को लास्ट वीडियो से पता था कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी, ऑक्सीजन लेवल गिर गया था, तो अब मैं बेटर हूँ और मैं घर आ चुकी हूँ। घर आते ही मैंने लिया जिंजर और हनी का मिक्सचर, हेल्प करता है कफ में। और ब्रेकफास्ट में मैंने खाया था दलिया और थोड़ी सी दही। फिर ली मैंने अपनी मेडिसिन, उसके बाद किया था मैंने लंच में मैंने खाया था दाल पालक चपाती सोयाबीन आलू एंड चटनी। डॉक्टर ने मुझे अभी भी नेबुलाइजर लेने को बोला है। मैं अभी दिन में 3 बार नेबुलाइजर ले हुई हूँ, मॉर्निंग, लंच टाइम पे और डिनर टाइम पे। मेरे हस्बैंड ने भी ले ली थी स्टीम क्योंकि इनको भी था कोल्ड और कफ। फिर हमने पिया था ये टोमेटो सूप, डिनर किया। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।